नमस्कार दोस्तों, नेचर की बातें चैनल में आपका स्वागत है। और ये पंडुक का बच्चा है। शाम का समय हो रहा है। ये अपने पिंजरे से कूद गया है। अभी इसकी मम्मी नहीं आई है और रात में न आएगी। कल सुबह आएगी इसको खाना खिलाने। तो अंधेले में हो सकता है बिल्ली विल्ली इसका भोजन बना दे, इसलिए मैं इसको पुनः जो है पिंजरे में जो बनाया हूँ उनके लिए वहाँ मैं टांग देता हूँ। ये देखिए पिंजरा है, इसमें स्वतंत्र ये लोग रहते हैं। दो बच्चे हैं और इसको मैं टंगवा देता हूँ।